रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला आला करीम अल्लाह ने इंसान के दिल में अपनी औलाद और अपने घर वालों से कितनी मोहब्बत रखी है ये अल्लाह की पैदा की हुई मोहब्बत है जो उसने इंसान के दिल में पैदा की है तारीख़ में एक वाक़ा है ज़हिरुद्दीन बाबर का एक ही बेटा था हुमायूं और ये पूरे अंदाज़ा लगाएं कि बर्र सगी बर्रे सगीर पर हुकूमत थी उस बादशाह की हमायूँ बीमार हो गया उस वक्त के तबीब और हकीम जो थे उन्होंने बता दिया कोई इलाज नहीं है इसका जहाँ ना। बाबर परेशानी में उसके बिस्तर के गिर चक्कर लगा रहा है और अपने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मेरी ज़िंदगी ले ले मगर मेरे बेटे को ज़िंदगी दे देना उसकी दुआ इतनी कबूल हुई कि महर्रेख लिखते हैं एक महीना भी नहीं हुआ होगा कि बाबर का इंतक़ाल हो गया और हुमायूं सेहतमंद हो गया ये मोहब्बत है इंसान की अपनी औलाद और अपने अहल वयाल से आज भी अगर हम कहीं भी हैं आज के ज़माने में भी मैं आप या कोई भी साहिब औलाद और अगर हमें ख़बर मिलती है कि छोटा सा बच्चा है इस वक्त बहुत बीमार है या चोट लग गई है हर काम छोड़कर हम अपने घर की तरफ भागते हैं ये अल्लाह की पैदा की हुई मोहब्बत है वही अल्लाह जिसने ये मोहब्बत हमारे दिल में पैदा की है उसे मालूम है कि हम अपनी औलाद को अपने घर वालों को कितना चाहते हैं इस दुनिया में हम उनकी हर तकलीफ़ देखना नहीं चाहते हर तकलीफ़ को ख़ुशी में बदलना चाहते हैं नहीं चाहते हैं कि उनको गर्म हवा भी लगे क्या क्या सहूलतें उन्हें फराहम करते हैं हम ये तो उनकी जिस्मानी ज़िंदगी है फिज़िकल ज़िंदगी है फिज़िकल लाइफ है मगर उनकी रूहानी ज़िंदगी के लिए हम क्या करते हैं हम सब अपने घर वालों को उस दिन के ख़तरे से बचाने के लिए भी कुछ कर रहे हैं या नहीं कर रहे जिस दिन कोई माल और दौलत काम नहीं आएगा ये अल्लाह ने कहा अल्लाह ने फरमाया ये ना याजीन अमन कुम व आहली कुमनारा ऐमान वालो अपने आप को और अपने घर वालों को मेरी उस आग से बचा लो जिसका ईंधन इंसान भी होंगे ये कितनी बड़ी वार्निंग है और अल्लाह सुबहाना व त मुखातिब की नहीं कर रहा है ई मान वालों को ऐ मान वालों जिनका दावा है कि तुम अल्लाह को मानते हो अल्लाह के रसूल को मानते हो उसकी किताब को मानते हो वो अल्लाह कह रहा है कि अब मेरे रसूल अहम्मद आल्लाम इनसे साफ साफ बता दीजिए कि ज़िंदगी ये है इस ज़िंदगी में तुम्हें बचाना है उस जिंदगी के खुसरान से उस ज़िंदगी के खसारे से जब कोई भी नहीं होगा इस खसारे से बचाने अन फुम कुम व आली कुमनारा अपने आप को अपने घर वालों को अपनी बीवी बच्चों को इन सबको उसाक से बचा कैसे बचेंगे उसाक से भाइय एक ही तरीका है जो अल्लाह ने बता दिया हम सबको ना इसमें कोई ऐसी राकेट साइंस नहीं है कि मैं आपको बताऊं या आपको मालूम ना होना कि उस दिन के खसारे से क्या मुराद है जब हम ईमान वाले हैं तो सीधी सी बात है कि हम ईमान वाले हैं तो हमें सबूत देना होगा कि हम ईमान वाले हैं ना और ईमान वालों ही को ये फरमाया जो ईमान वाले नहीं हैं उनका मामला उनके और रब के दरमियान है और जो ईमान वाले भी हैं वो हर कोई अपने ईमान के लिहाज से अपने घर वालों की फिक्र करे असल फिक्र मुझे अपने आप को मुझे बचाने की और मेरे घर वालों को बचाने की मुझे करनी है आपको अकेले करनी है खुदा हमसे नहीं पूछेगा ये सबसे पहले जो सवाल होगा वो हमसे और हमारे घर वालों से होगा ऐ ईमान वालो अपने आप को अपने अहल वयाल को साग से बचा लो या ए मेरे अजीज हो बुजुर्गो ये दुनिया की जिंदगी यकीन कीजिए अगर इस रूए ज़मीन से सूरज की रोशनी छीन ली जाए गोपन अंधेरा हो जाए इस पूरी जमीन पर फिर भी मुमकिनात में से है कि इंसान तबाही से बच सके ना मगर इस ज़मीन पर वो लोग जो ईमान का दावा करते हैं मैं और आप हैं हम सब हैं हम ईमान का दावा करने के बाद भी अगर किताबी हिदायत से रोशनी हासिल नहीं कर सकेंगे तो हमारे नुकसान से हमें कोई नहीं बचा सकता हमारी तबाही से हमें कोई नहीं बचा सकता यहाँ की ज़िंदगी तो शायद हम जिस तरह चाहे गुजार लें मगर उस ज़िंदगी में फिर कोई काम नहीं आएगा कुल ख़ासनाकयामा अल्लाह तुसराबीन अल्लाह अकबर फिर फरमाया एक जगह अल्लाह ने कि मेरे नबी इनसे कह दीजिए कि असल खसारे में असल नुकसान में असल बैंक करपसी में असल टोटल दिवालिया होने में तो वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को और अपने घर वालों को खसारे में डाल लिया उस दिन जो कयामत का दिन होगा अल्लाह मुबीन याद रखिए यही वो खसारा है जो असल खसारा है अल्लाह फिर हमें ईमान वालों को कह रहा है कि कौन है असल खसारे वाले असल खसारे वाले वो नहीं हैं जो यहाँ पर रेडी पर सामान बेचकर अल्लाह के हजूर हुए या सारे पूरी ज़िंदगी जिन्होंने कभी छोटे का गोश्त मना खाया हो वो खसारे वाले नहीं हैं हो सकता है वो तो उस दिन फलाह में हो कि उन्होंने अपने रब के रास्ते पर चल कर जिस तरह भी हो सकी ज़िंदगी गुजार दी मगर क्या गुजरेगी हम पर कि हमने ये दुनिया बनाने के लिए लाखों करोड़ों अपनी औलाद को देने के लिए अच्छे अच्छे घर अच्छे अच्छे कारोबार बड़ी बड़ी गाड़ियाँ बैंक बैलेंस हम छोड़ कर जाने के लिए हमने सब कुछ कर लिया ये ज, ये ज़िंदगी जो दस बीस पचास साठ सत्तर साल की थी इसकी तो हमने फिकर की और वो ज़िंदगी जो कभी ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी थी हमने उसके लिए कुछ नहीं किया इन अलखासेन लदीन ये खसारे में पढ़ने वाले अल्दीन वो लोग हैं जिन्होंने खसारे में डाल दिया अपने आप को नुकसान में डाल दिया अपने आप को तबाही में डाल दिया अपने आप को इस दुनिया की जिंदगी में मस्त होकर वालीम अनफ आलिम और तो और अपने आप को और अपने घर वालों को भी वही घर वाले जिन्हें तकलीफ में नहीं देखना चाह सकते थे हम जिन्हें कभी बुखार में भी अगर हुए तो हमें फिक्र हुई कि बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों को नहीं दिखा सके उनको उस दिन हमने खसारे में डाल दिया जिस दिन कोई किसी के काम आने वाला नहीं है इनकी आर्जी ज़िंदगी बनाने के लिए हमने क्या कुछ नहीं किया ना हलाल देखा ना हराम देखा न हक देखा ना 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 हक देखा कैसा भी आया जहाँ से भी आया इकट्ठा करते रहे बैंकों में हम बार लगाते रहे ना देखा कि अल्लाह का कलाम हमसे क्या देख कह रहा है ना देखा उसके रसूल सलाम की सुन्नतें क्या कह रही हैं इतना मस्त रहे कि याद भी नहीं रहा ये कि हमें ये दुनिया छोड़कर जानी है क्या वक्त होगा जब हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा और ये ज़िंदगी संवारने के लिए आखरत की ये ज़िंदगी संवारने के लिए मेरे अखबान मेरे अजीज़ अकरबा सिर्फ एक ही मौका है ये मौका इस दुनिया में अल्लाह ने हमें दिया है ये एक ही मरतबा मिला है और ये एक मरतबा अगर गुजर गई तो उसके बाद ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा कुरान मतद जगह कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि ये लोग कहेंगे कि अ मेरे रब एक दफ़ा और भेज दे हमें ना फिर हम तो नहायत मत बन जाएंगे फरिश्ते कहेंगे कि क्या तुम्हारे पास पहले किताब नहीं आई थी रसूलों की तालीमत तुम्हारे पास नहीं पहुँचे थी और हम उस वक्त कहेंगे कि हाँ पहुँची तो थी मगर उस वक्त हम तो उस जाहिर की दुनिया में बहुत मस्त थे अंदाज़ा लगाइए एक दफ़ा मौका है ये एक मौका अगर गुजर गया तो उसके बाद ये मौका नहीं यही दुनिया है यही रास्ता है जिंदगी का इस दुनिया से गुजर कर जाता है ये भलाई खैर और फलाह का मामला अगर करना है कामयाबी अगर करनी है तो यहीं से करनी होगी ना एक सिंध की रिवायतों में एक रिवायत आती है एक सूफी होते थे वो अपनी वालदा के साथ जा रहे हैं बताया फकीर नाम होता था उनका सर्दी की रात है माँ कह रही है बताया कहीं जा आग का अंगारा लिया कहीं से ताकि हम आग जलाकर ही गर्मी हासिल कर लें वाय ने जवाब दिया कहने लगी माँ कहने लगी अपने रब से कहे तू रब का फ़कीर है कि दो से से कोई अंगारा दे दे कि हम यहाँ आग भड़का लें वताए फ़कीर ने जवाब दिया मेरी माँ दो में कोई अंगारा नहीं होता अंगारे तो हर शख्स यहाँ से लेके जाता अल्लाह अकबर मेरे भाइयों हकीक़त यही है कि अहारे हम यहीं से लेकर जाएंगे अगर दोनों दोनों चीज़ें हमारे लिए मुमकिन हैं अगर हम चाहते हैं कि दो आग नाउलिन अल्लाह ना करे कि ऐसा हो मगर अगर हमने अल्लाह के अहकाम पर अमल नहीं किया तो यही आग हम यहाँ से लेकर जाएंगे। खुदा हमें तोफीक दे कि हम उसकी नेमतें यहाँ से समेटें हमारी आँखें खुल जाएँ हम वो रास्ता इख्तियार करें जो फलाई का रास्ता है और वो फलाई का रास्ता इख्तियार करने के लिए अल्लाह ने ओपनली कह दिया या यूहदीना लोगो मेरा डोर मेरा डर मेरा खौफ इख्तियार करो या योल्लीना अमनतुल्ला वल तनजुर कद्दमत मतल वत्तकुल्ला बात शुरू करने से भी पहले मेरे अल्लाह ने कहा कि खौफ करो डरो मेरे से और बात ख़त्म होने के बाद भी कहा कि डरो मेरे से वल तंजुर वलतनजुर नफसुमाकदा मतलब तुम में से हर नफ्स हर जान हर मुसलमान ये सोच ले कि आने वाले कल के लिए वो आगे क्या भेज रहा है गौर करना चाहिए मेरे अजीज मेरे बुजुर्गों के इस दुनिया की ज़िंदगी में रहते हुए आने वाला कल इससे बड़ी कोई हकीकत नहीं है हम माने या ना माने भले शुतर मुर्ग की तरह हम रेत में अपना सर दे लें इस दुनिया की जिंदगी में मस्त तो होकर हम भूल जाएं कि कल आने वाली है नहीं आने वाली है मगर उस आने वाली को कल को कोई नहीं रोक सकता ईमान वालों मुझसे डरो अल्लाह ने कहा आई होल्लादी ना अमन ऐमान वालो ईमान वालो हर जगह अल्लाह ताला ईमान वालों को मुखातिब करके कहता है कि अपनी आंखें खोलो मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ कल तुम ये नहीं कह सकोगे कि हमें पता नहीं था मुझसे डरो तकुल्लाह वल तंजर नफसुदम वल तरज देख लो अपनी आंखों से देखो कि तुम आने वाले दिन के लिए आगे क्या भेज रहे हो वकुल्ला और फिर अल्लाह से डरो अकबर अल्ला फिर अल्लाह कहता है कि मुझे सब मालूम है मैं खबीर हूं मैं बसीर हूं मुझे मालूम है कि तुम क्या कर रहे हो अंदाजा लगाइए अल्लाह को सब मालूम है कि हम कितना मस्त हैं ये ऐसा नहीं है मेरे अजीज़ों मेरे बुजुर्गों कि हमें मालूम ना हो कि हमारा दीन क्या है ऐसा नहीं है कि हम हमें पता ही नहीं है ये कोई भी हो यकीन करें पढ़ा हो लिखा हो जाइल हो अनपढ़ो कोई भी हो हम सबको पता है कि अगर नेकी और तकवा की जिंदगी हम इख्तियार नहीं करेंगे हो सकता है हम यहाँ से तो कामयाब दुनिया वालों की ज़िंदगी हमें कह सके कि हम कामयाब थे मगर नुकसान में पढ़ कर, जब हम वहाँ पहुँचेंगे तो उससे बड़ा कोई नुकसान नहीं होगा अभी हमारी आंखें खुली हुई हैं अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया एक हदीस से कुछ सी कि तेरा रब कहता है कि आदम की औलाद तुम सोए हुए हो जब तुम्हारी आंखें बंद होंगी तो तुम्हारी आंख खुल जाएगी अल्लाह पर हम सब बड़ी आदम हैं हम हालांकि हम जाग रहे हैं हम समझते हैं हम जिंदा हैं मगर अल्लाह ने फरमाया कि इस ज़िंदगी में तुम्हारी आंखें बंद हैं बहुत मस्त हो तुम और इस ज़िंदगी की गुजर कर जैसे ही इस ज़िंदगी में तुम्हारी आंखें बंद होगी फौरन तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी हमारी मौत के बाद जैसे ही उस दुनिया की ज़िंदगी में दाखिल होंगी हमारी आंखें खुल जाएंगी मगर उस वक़्त उन तो आंखों के खुलने का कोई फ़ायदा नहीं होगा ये पेशानी की आंखें अगर खुली हुई हैं तो इन्हें गौर से देखें गौर से देखें और बचें उस दिन से उन अल ख़ास ख़ासयाम अजाल खसरामबीन इनसे कह दीजिए अपने रसूल खसारे में पढ़ने वाले ये ये ही लोग हैं वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को भी खसारे में डाला अपने अहल वयाल को भी डाला योमयाम में और वो योमयामा का किया हुआ नहीं होगा वो तो किया था ना हमारा इस दुनिया का होगा अल्लाह मुझे और आपको तोफीक दे मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों कि हम अपने दीन पर चलने का सामान करें कामयाबी का इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है चंद चीज़ें हैं जिन्हें अल्लाह कहता है कि ये मत करो और चंद चीज़ें हैं अल्लाह कहता है कि कर लो यही हिदायत है यही फ़ायदा है यही कामयाबी है कि जो अल्लाह ने और उसके रसूल ने कहा है कि हम करें और जिन चीज़ों से बचने को कहा है वो बचें और सबसे पहली सीढ़ी कामयाबी के जीने पर चढ़ने की ये है कि मैं अपना सर हर रोज़ अपने रब की बारगाह में रख कर कहूँ सुबहान रबी अल सुबह रबी अल सुबह रबी अल नमाज़ पहला कदम है पहली मंजिल है मेरे भाई आज अगर हम इससे दूर है कोशिश करें इससे कोई मफर नहीं है यकीन करें किसी मुसलमान के पास उस दिन कोई उजर नहीं होगा कि मैंने नमाज क्यों नहीं पढ़ी कितनी मरतबा हम ये बात कर चुके हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक से कि पक्के मुनाफिक मुनाफिकीन अब्दुल्ला इब्न उबई भी अलैहि वसल्लम के पीछे आकर नमाज़ पढ़ता था हालांकि सच्चा मुनाफिक था क्योंकि उस जमाने में ये तस्वुर ही नहीं था कि कोई नमाज़ ना पढ़े और फिर भी मुसलमान कहलाए आज बहुत बड़ा खसारा है हम लोगों के लिए कि हमारी मस्जिदें चंद आदमी होते हैं सौ भी आदमी लगाइए तो क्या है हज़ारों लाखों की आबादियों में से मस्जिद खाली पड़ी है ये अल्लाह की नाफरमानी अल्लाह को पसंद नहीं है आज जो कुछ आंखें खोल कर देख लो हमारे साथ मुसलमानों के साथ रुए ज़मीन पर हो रहा है इसकी वजह यही नहीं है इसकी वजह यह है कि अल्लाह के सामने खड़े हुए हैं अल्लाह की आंखों में आके डालकर अल्लाह बगावत कर रहे हैं, पांच मरतबा पांच मरतबा मौजन पुकारता है अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह सबसे बड़ा है अल्लाह सबसे बड़ा है फलाह की तरफ आ जाओ फलाह की तरफ आ जाओ हम नहीं आते, हम अपने कामों में मसरूफ़ हैं हम समझ रहे हैं कामयाबी ये है कि आधा घंटा मेरी दुकान बंद ना हो हम ये नहीं समझ रहे कि इतना बड़ा खसारा है जिसका हम तस्वुर भी नहीं कर सकते इससे पहले कि उस हदीस खुदी के मुताबिक जब हमारी आंखें बंद हों और हमारी आंखें खुल जाएंगी, काश इस खुल इस ज़िंदगी में जब हम सांस ले रहे हैं हमारी आंखें खुल जाएं, हम अपने अल्लाह का पैगाम अमन्ना सदक न कहें हमने उससे कहा था कि समय ना वा तो है मेरे रब हमने सुन लिया और हम अतात करेंगे काश है मेरे रब हम तेरे अहकाम की अतात कर सकें ऐ मेरे रब हमें वो बंदा बना ले जिनसे जिनके अमाल की वजह से नेक और साल अमाल की वजह से तो इस दुनिया में भी उनसे मोहब्बत रखता है और आखरत में भी उनसे मोहब्बत करेगा ए मेरे रब हमें वो अमाल करने वाला बना दे जिनसे तेरी रहमतें नाजिल होती हैं और उन अमाल से दूर रख जिनसे तेरा गुस्सा नाजिल होता है मेरा रब मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता तोफ़ी तरमाए व माबल व आखिर व दामाना रब्बिल आलमीन